ये वीडियो आपके लिए है। खींचिए अपनी निगाहों को, एक चेहरे पर पाबंद, हर सूरत पर लुट जाना तुम्हें वफा होती है। या रब उन्हें भी खुश रखना जो हमें खुश नहीं देख सकते। अगर तुम फैसला कर लो मोहब्बत ओढ़ लेने का, तो फिर उस शाल के ऊपर सितारे मैं बनाऊंगा और मैं बनाऊंगा। तो अर्ज़ किया है दीदार जो हुआ एक तेरी निगाह से, कदमों ने आगे चलने से इनकार कर दिया।